देखो, हरम में जैसे परिंदे को मारना हराम है, परिंदे के अंडे को तोड़ना भी क्या है? बोलो ना, जायज़ नहीं है। जो परिंदे, जिन परिंदों का शिकार हरम में नाजायज़ है ना, जैसे कबूतर, चिड़िया वगैरह, हरम में तो आप कुछ भी नहीं कर सकते ना, कोई यानी दरख्त भी नहीं काट सकते आप, तो हरम में पाबंदी, जूं नहीं मार सकते आप। तो फुक़हा का इस पर इत्तिफ़ाक़ है कि जैसे हरम में आप परिंदा नहीं मार सकते, परिंदे के अंडे को भी नहीं तोड़ सकते। क्यों? उसे भी अल्लाह ने सेलेक्ट कर लिया है एक मखलूक बनाने के लिए।